पिग। हाँ, वेरी गुड, बहुत अच्छा। नेक्स्ट एलिफेंट। एलिफेंट की आवाज कृष्णा निकालेंगे। वेरी गुड। अगला डंकी। डंकी की आवाज करेंगे सुमित। ए डोंकी प्रेस। ब्रेज। डोंकी ब्रेज। शाबाश, बहुत अच्छा किया सबने। हो गया सभी का? यस मैम। हाँ, तो एक क्रो क्या करता है? क्रोट्स, क्रोक्स, डॉग बार्क, काउ मूज, और हॉर्स नेस, और गोट ब्लीट। गोट की साउंड को क्या कहते हैं? ब्लीट। कैट म्यू, लॉयन रोर्स, पिग क्या करता है? ग्रंट। ब्रीड की साउंड को क्या बोलते हैं? ग्रंट।